आज मैम आपको साउंड ऑफ यू पढ़ाएंगी। मैम के साथ आज सब बच्चे साउंड ऑफ यू पढ़ेंगे। UN वर्ड्स FUN फन, GUN गन, RUN रन, BUN बन। UB वर्ड्स CUB कब, HUB हब, RUB रब, PUB पब। UG वर्ड्स BUG बग, HUG हग, JUG जग, MUG मग। UM वर्ड्स बच्चों, यहाँ पे UM वर्ड्स बाय मिस्टेक गलत प्रिंट हो गया है, तो आप अपन इस लाइन को छोड़ देंगे और जो लिखा हुआ है उसको अपन रीड कर सकते हैं। COW काउ, HOW हाउ, NOW नाउ, WOW वाव। जो अपन ने अभी ये रीड करा है ना, ये ओ साउंड में आते हैं, यू साउंड में नहीं आता, इसलिए ये UM वर्ड्स नहीं है, OW वर्ड्स में ये आए हुए हैं। अब आप रीड करें नीचे UP वर्ड्स। UP अप, PUP पप, CUP कप, SUP सप। लुक एंड से पिक्चर देखिए। हट, HUT हट, हट मीन्स कुटिया। BUN बन, बन मीन्स ब्रेड रोटी। CUP कप, TUB टब, BUS बस, JUG जग, PUP पप पिल्ला, NUT नट काजू, MUG मग, मग मीन्स मग्गा।